क्या आपने कभी सोचा है कि मोटर रेसिंग के ड्राइवर्स इतने जानलेवा एक्सीडेंट्स में भी जिंदा कैसे बच जाते हैं? इसका राज छिपा है इनके सेफ्टी इक्विपमेंट्स और पूरे रेसिंग सूट में, जिसकी कीमत जानकर आपकी चीख निकल सकती है। लेकिन एक बात याद रखना कि ये ड्राइवर्स बहुत ही प्रोफेशनल होते हैं और इन्हें ट्रेनिंग दी जाती है कि किस पोजीशन में मजे से गिरना है और रोड पर मलाई की तरह रपटना है इस कंगारू की खाल से बने सूट को पहनकर, जिसमें बहुत ही एडवांस सेंसर्स, जीपीएस, जायरोस्कोप और फलाना ढिमकाना के साथ साथ इंटीग्रेटेड एयर बैग्स भी होते हैं, जो राइडर के गिरते ही अंदर ही अंदर खुल जाते हैं और खाल उधड़ने से बचा लेते हैं। लेकिन हड्डियां फिर भी टपाटप टूटती हैं और एक अच्छी रेसिंग पोशाक की कीमत 70 लाख रुपए से भी ज्यादा होती है।